ये है मेरे पापा की मिडिल क्लास पल्सर जो पिछले 7 सालों से उनका साथ दे रही है। इसीलिए मैंने खरीदे ये 4 बाइक गैजेट। इतनी धूप में पापा का हेलमेट पसीने से भीग जाता, जिसे सूंघकर वो खुद ही बेहोश हो जाते। इस हेलमेट स्प्रे को 5 मिनट लगा के पोंछने पर पूरी बदबू गायब हो जाती है। एकदम कड़क। दूसरा ये डिस्क लॉक, जिसे डिस्क में लगाते ही चक्का लॉक हो जाएगा और कोई भी मूवमेंट होने पर लाउड अलार्म बजेगा। नेक्स्ट ये बाइक ब्लेजर, जिसे खींचकर ऐसे चढ़ाने पर पूरी बाइक कवर हो जाएगी। अब बारिश हो या धूप, मिट्टी हो या टट्टी, ये बाइक को सबसे बचाएगा। लास्ट ये मोबाइल होल्डर, जिसकी ग्रिप और स्टेबिलिटी तो नेक्स्ट लेवल है। ऐसे धांसू वीडियोस के लिए बेटी को सब्सक्राइब कर